आपको इसका भाई आवाज़ सुना देता हूँ थोड़ा, नहीं तो मैं बाद में भूल जाऊँगा भाई। चेक करो, ये चेक करो भाई गाइस, ये इसका आवाज़ चेक करो। ये देख सकते हो भाई ने पूरा एकदम खोल दिया है, तो ये आवाज़ चेक करो इसका। देख रहे हो भाई कितनी बढ़िया आवाज़ आ रही है बाइक की, और देखो भाई कितना प्यारा लुक आ रहा है बाइक का।